आपको बताएंगे कि अपने मोबाइल से कैसे देखें कि कब बरसात होगी कब नहीं होगी अपने गांव में। इसके लिए आपको सबसे पहले गूगल में आना है और गूगल में आके आपको तापमान सर्च कर लेना है, ओके कर देना है। तो आपको यहाँ पे अपने गांव की जानकारी दिख जाएगी, ऊपर गांव का नाम भी लिखा होगा। यदि वहाँ पे न लिखा हो तो चूज एरिया में जाएं और वहाँ पे अपना गांव सिलेक्ट कर लें, तो फिर अपना लोकेशन चालू कर दे तो आपको लोकेशन का बता देगा। और आप नीचे जाके आप देख सकते हैं कब पानी बरसना है, कितने प्रतिशत बरसना है, उतना सब टाइम बता देगा और नीचे डेट बता देगा कितने तारीख को पानी बरसेगा कब नहीं बरसेगा। ठीक है।